वेलकम टू माय चैनल। आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे Lenovo लैपटॉप का, जो कि मैंने न्यू परचेज़ किया है फ्लिपकार्ट से। मुझे इस पर डिस्काउंट भी मिला है, तो चलो अनबॉक्सिंग करते हैं। ये मैं ओपन कर लेता हूँ। देखते हैं इसके अंदर क्या है। और मैंने ये बॉक्स ओपन कर लिया है। और ये है Lenovo का लैपटॉप। बॉक्स को साइड में रख देते हैं। इसके मैन्युफैक्चरिंग और प्राइस भी देख लेते हैं। ओके, Lenovo। अब इसे ओपन करके इसमें से लैपटॉप निकालते हैं। और ये आ गया लैपटॉप। इसमें पेपर डिटेल्स है, बिल। इसके बाद है इसमें गाइड, सेटअप गाइड, वारंटी कार्ड। और देखते हैं कुछ है क्या। ओके, इसमें चार्जर भी है साइड में। और कुछ नहीं है। चार्जर देख लेते हैं। ओके, अब इसे लैपटॉप ओपन कर लेते हैं, देखते हैं। इसको प्लास्टिक से निकाल देते हैं बाहर। और ये रहा लैपटॉप Lenovo का। इसे ओपन करते हैं। ओह, बहुत ही बढ़िया दिख रहा है। और ये जो है Ryzen 3 और रेडियन ग्राफिक्स है। और ये चार्जर देख लेते हैं इसका डिटेल्स के। और इसे ऑन कर लेते हैं, चार्जर भी प्लग इन कर लेते हैं। तो अभी इसे स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कितना टाइम लगता है। और ये आ गया Lenovo का लॉगिन लोगो। ये इनका इनिशियल लोगो है। अभी स्टार्ट हो रहा है, वेट करते हैं इसे पूरा स्टार्ट होने तक। इसका जो सेटअप है इसे टाइम लगता है। फर्स्ट टाइम जब आप इसे ओपन करते हो और स्टार्ट करते हो तो टाइम लगता है। तो मैंने इसको फास्ट फॉरवर्ड कट करके बनाया है वीडियो, ताकि ये वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। तो यहाँ पे रीजन सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे यूके, इंडिया, इंग्लिश। ओके, इसे स्किप कर देंगे। जस्ट अ मोमेंट। नेटवर्क वाईफाई से कनेक्ट करने का ऑप्शन दे रहा है, तो इसे भी स्किप कर देंगे। इसे भी
इसे एक्सेप्ट कर लेंगे, इसे नाम दे देंगे, पासवर्ड, फिर से पासवर्ड कंफर्म करना है। यहाँ पर सिक्योरिटी क्वेश्चंस जो है वो फिल करना है। अगर आपका लैपटॉप का पासवर्ड आप भूल जाते हैं या कोई ब्रीच होता है तो आपको यही सिक्योरिटी क्वेश्चंस के आंसर देना पड़ता है। तो आपके जो मुताबिक है वही सेलेक्ट करना और आंसर भी ध्यान में रखना है। इसे एक्सेप्ट कर लेंगे, इसे स्किप कर देंगे, इसे भी स्किप कर देंगे। तो अब ये स्टार्ट हो रहा है, मेन पेज आने में कुछ ही समय है। लीव एवरीथिंग टू अस, ऑलमोस्ट देयर। और ये आ चुका है मेन पेज। अब इसे हम देखेंगे कि इसमें 180 डिग्री बोला है कि पूरा फ्लैट हो जाता है, तो वो चेक कर लेते हैं हम। तो ये है लैपटॉप, इसके बैक साइड में देख लेते हैं। साइड भी देख सकते हैं, हर साइड पर। ये सामने का जिस साइड USB पोर्ट है, इसे ओपन करते हैं। ये बोर्ड 1.85 kg का है और 15.6 इंच ग्रे लैपटॉप है। पूरा फ्लैट होता है 180 डिग्री। 1 TB हार्ड डिस्क है इसमें, 4 GB इंटरनल है। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वो आप वहाँ से परचेस कर सकते हो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।